जय हिंद दोस्तों। जय हिंद दोस्तों, मैं सनी स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल एच डी कंप्यूटर क्लासेस पे। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। चलिए हम टाइपिंग करते हैं यार, कब देखते हैं कितना WPM जाता है। फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट लगाएं। चलिए यही लगाते हैं, देखते हैं कितना WPM जाता है। मीडियम ही लगा दें। ये देखिए इतना बड़ा है, ठीक है। ओके, देखते हैं सीधी डेंगला नर्सिंग कितना जाता है। गवर्नमेंट है, ये देखिए इतना बड़ा है। ये दिल्ली है, फिर यहाँ से इतना है, बहुत बड़ा है। खैर पैराग्राफ देखते हैं कितना WPM जाता है। चलिए देखते हैं। इस बार भूले भूले ना बस। यस भाई यस, सीधी ई ई जी एल बंगाली एन ए आर एफ आई एन जी आर ए यू डब्ल्यू आर यू एन ऑफ एफ ई बी आर यू ए आर वाई चौबीस छब्बीस इन एम ए एन ए जी एन जी ए एल ओ आदि इन दाई अपना ही डब्ल्यू आर ए डब्ल्यू एस आई जी एन ई बी आई एम ए हम मेजर आर ई एस पी ओ एन एस आई पी आई एल आई टी वाई responsibility A F T E R after the G A B E R N M E N T of A अपना द लीगल या फादे यमी W R के on the 70 यदि N W D E S I G N I F I C N T आदि P I S I O R A U H E L P E D R E O R G A N I S C and आदि W R I D E V L A R G E P A R T S of I S S T A T U P U Q R Y S T R E C T U R E structure G A T E T T T N O R M O U S N E F E R C I S T in U N D E R 2 Y R Yes, yes, P R I T I S S G O B E R N R E T O G N I S E D his C O N T Busan and K N I G H P E T I M in P L A T E R M I J U D G E on the C A L C U T A H I G S C U U R आर टी कोड इन 1944 1944 बी आर आई ई एफ एल वाई पी एस ई आर बी पी आर आई आई एम इब्राहिम एम आई एन आई एस टी ई आर मिनिस्टर ऑम जे ए डब्ल्यू एम ई एंड के ए एस एच एम आई आर कश्मीर डब्ल्यू एच आई सी एच जी ए बी ई एच आई एम डी आई आर ई सी टी एंड पी आर ए सी टी आई सी एस practical EXPRINPE G O B R E P and A T M I N I S T R it son at the H I G H L E B E L then me इतना I India इंडिया है G A I N E D F R W D O M freedom but या पार्ट W D O M R E Q U I R E D S T R E C D U R E the P O N S T I T U E N T constituent A W C M B L Y assembly of I India N W D E D I R S T A R T I N G P O I N T point I F N D D O C U M E N T F R A M P E T L D E L I B E R A some Q U L D vegan on A U G U S T etna R A U W A Y A W B O
CONSTI North ADBIS ESER to the CONSTITU AWSM Willy Assembly DESPITE not BEING and ELECTEB MEMBER on that BODY AWYTASTUB with PREPARING the very FIRST on Constitution he TRAB EWD to the UNITED States BRITIATION Britain IRLAND Canada he METJUDGESCLE Global SCHOLORS and SNIOR Senior ELAWMAR AKRS PASKDQE HEHELD long DIS PUWSIONS about STI BS TITU LAW IME Abadi PRE SPMTA PIBE GOBNMENT in just 8 WWKS weeks RA PLETEB completed the FIRST FEWLYDRA स्टेशन TINAD 240 ARTICLES and 13 ERTHEDULES this the FIRST COMP WRITEN BERSION on WHT WLD EBN PUWLY BECOME India CONSTITU Constitution the DFTING COWMITWT Committee LED by DRB R AM bed कर LADRTWK of this DOC CUMENT document for the ETALEDE examination EMA money PROPIS BS CJN GET Chende REPIS ET divide on DEBATE DURIMG the PROC EWS YETUAT UZOUCH YFNDEC STRU CTURE REMED remain the BASC on WHITH IRE EDIF ICE WBUILT belt RAU BLI EBE Green Tag RIGHTS Note REMN EMERE PROMISES Promise on PAPER paper POSC beam that FBCITIZ EM citizen ESQL issued ESD the RIS AWP ROACS and the SUPREME Supreme CURC code TIRE CPLY EPL fundamental RISP WREP OLTEP this idea
EPNTU AWLY BEC AMEARTICLE 32 on the CONSTITU Constitution Constitution AM CAVLADER CAWLETARTICLE 32 the Bedi HERT on the CONSTITU Arezau Electro EMADE another contribution of LAFTMG IMPORTLPE important is yearly DRAFT USCP the PHARSC due PROC EWS of LAW La BORROWMG blowing it following the American Yarical tradition TURNG BISIT to the UNITED EMT JUSPIC EFELIS EFRAN NK FURTR WHO WARN that SFCHR RSC OULT code AWL LOC TS2 STR RIKE DO SOCL REFON AWS AWSD by ELE gone MENT government RAI Gouge LBDRAP head USCP BHARASC due कहीं छूट गया क्या भैया PROC EWS of LAW ला अच्छा वही लिखे ना BOD ब्लार रोड ब्लोइंग ही तक लिखे ही हम कहाँ तक लिखे हैं तेज तक लिखे ना ठीक है कहाँ लिखा था फ्रॉम द American illegal SYATM and DRA tradition the American illegal SYATM system and DRA RAUT developed this ADBICE SBRIOAC seriously RECOWM ENDEB REPLACN PHRASC with PROD ECURE producer EFTABLISC by LAW. These changes ENTRED the final CONSTITU Constitution and HELPEDEFIN DAD Win PARLIA Parliament AUTH ORITY and the POWR from the JUDI CIARYRBALA NCE that the CNTINUES 2 GOBN and India LEGA legal LND STAP to this day AFTM after the CONSTITU family
ADOPTED adopt in अपना MOBILINTO into the SPHERE of INTER national ENA PI national LAW law HEPE semi India PER MANENTRE to the UNITED WAIPOINTED RUDGE and the PRMANENTCOURT Code of INTER national JUSTIC and IHAG on of the MOST देखिए क्वालिफाइड हो गया 33 वर्ड पर मिनट गया मेरा निकला नेट गया 30 198 एक स्पेस है 42 मेरा फुल देखिए यही मेरा छूटा है। ओके स्पीड तो कुछ होती है मेरी। चलिए हिंदी देखते हैं कितना WPM जाता है। चलिए देखते हैं हिंदी कितना WPM जाता है। बदल दिए फॉन्ट। आज मीडियम लगाए हैं इंग्लिश में, कल उसका लगाएंगे कठिन और इंग्लिश का लगाएंगे, हिंदी का हार्ड रहेगा। हिंदी हार्ड लगाते हैं, इंग्लिश मीडियम था। ये देखिए इतना बड़ा है इस अमूल्य का। ठीक है बस शुरू करते हैं। चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं। पहले फॉन्ट बदल दिया जाए, इनसे टाइमर को शून्य किया जाए। कहाँ गया बदलान की नहीं, पहले देख लीजिए। हाँ लिख उठा, मतलब बदल उठा। इनसे लगाते हैं टाइमर, शुरू से देखते हैं। दक्षिण भारत की नीलगिरी पर्वतमाला में स्थित ऐतिहासिक रेल मार्ग इस गौरवशाली परंपरा का जीवंत प्रमाण है। वर्ष 1908 में पूर्ण हुआ यह रेल मार्ग मैदानी क्षेत्र से पर्वतीय नगर कुनून तक फैला हुआ है। नीलगिरी की हरित पहाड़ियों के बीच
से गुजरने वाली यह यात्रा प्रकृति और तकनीक का अद्भुत समन्वय प्रस्तुत करती है। इस रेल मार्ग की कुल लंबाई लगभग 46 मीटर है और यह अपने निर्माण काल से ही पर्यटकों को आकर्षित करता रहा है। यहाँ चाय बागानों की हरियाली धुंध से घिरी घाटियों और झरनों की मधुर ध्वनि मिलकर एक स्थिर वातावरण बनाते हैं। नीलगिरी पर्वतमाला में स्थित यह क्षेत्र लंबे समय से पर्यटन का प्रमुख केंद्र रहा है। कुर्नूल स्टेशन समुद्र से लगभग 1850 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है, जो इसे भारत के सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित रेलवे स्टेशनों में से एक बनाया है। पर्वत के रेल मार्ग की यह तकनीकी विशेषता इसे विश्व के अन्य रेल मार्गों से अलग एवं विशिष्ट पहचान प्रदान करती है। अतः इस रेल मार्ग को वर्ष 2005 में यूनेस्को ने विश्व धरोहर का दर्जा प्रदान किया। यह धरोहर केवल एक रेलवे लाइन
लाइन नहीं बल्कि भारतीय सांस्कृतिक ऐतिहासिक एवं प्राकृतिक विरासत का जीवंत प्रतीक है। इस धरोहर को सुरक्षित रखना प्रत्येक भारतीय नागरिक का कर्तव्य है। धरोहर और निवेदिका में अंग्रेज इंजीनियरों और हजारों भारतीय श्रमिकों के अथक श्रम का फल है। इस अमूल्य धरोहर के कारण ही आज देश विदेश से लाखों पर्यटक यहाँ आते हैं और अर्थव्यवस्था को गति है। पर्वतीय रेलमार्ग का निर्माण उस समय एक अत्यंत चुनौतीपूर्ण कार्य था। पर्वतीय क्षेत्रों में तीखी ढलानों और गहरी घाटियों के मध्य रेलवे लाइन बिछाना इंजीनियरों के तकनीकी कौशल की परीक्षा था। इस पर्वतीय मार्ग पर ट्रेन को सुरक्षित रूप से ऊपर चढ़ाने लिए रैक एंड पिनियन प्रणाली का उपयोग किया गया है। यह पर्वतीय मार्ग केवल परिवहन का साधन नहीं बल्कि रेल की अमूल्य सांस्कृतिक धरोहर है। नीलगिरी
नीलगिरी की यह यात्रा आरंभ होती है तो यात्री के मन में एक रोमांच जाग उठ उठ उठता है। यात्रा के दौरान खिड़की से बाहर झांकते ही चाय बागानों के हरे भरे दृश्य मन को आनंद से भर देते हैं। यह यात्रा केवल एक रेल यात्रा नहीं बल्कि प्रकृति के साथ एक आत्मीय संवाद बन जाती है। नीलगिरी की पहाड़ियों के बीच जब ट्रेन धीरे धीरे आगे बढ़ती है तब यात्री के चेहरे पर आश्चर्य और आनंद की मिश्रित अनुभूति स्पष्ट दिखाई देती है। यात्रा के अनेक पड़ावों पर बादल। चलिए हो गया, सबमिट करते हैं। ये देखिए 27 मिनट मेरा ब्लॉक गया है, नेट गया 26 क्वालिफाई भी हैं। कठिन भी था जिसमें 17 ही गलत किया हूँ। 14 मिनट 14.5 मिनट में मैं टाइप वो कर दिया हूँ। 183 वर्ड 183 मेरा बैक स्पेस है, 95 मेरा कुर्सी है। कुर्सी बहुत मेंटेन किया ना, इसीलिए देखिए। ओके, देखते हैं और कुछ। एक 10 फिंगर मार लें, देखिए कितना जाता है। एडवांस मारें, एडवांस ही मारें। डब्ल्यू ओ हो, पहले केस चेंज करना पड़ेगा। इनसे लगाते हैं। HABING having TUN by of
EX exit RBEST SOFT WARE FIRSTTOLD ये देखिए 49 WPM गया। ओके, देखते हैं, मिलते हैं कल नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।